फ्रेंड्स, हम वॉक पे आए थे और बारिश होने लग गई बहुत तेज। हम यहाँ बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। फंस गए हैं, घर कैसे जाएं। इतनी तेज़ आंधी थी ना फ्रेंड्स कि पेड़ भी टूट गया। और फिर थोड़ा सा बारिश कम हुआ, हवा भी कम हुआ, फिर हम घर जा रहे थे। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा